वेलकम बैक टू दी चैनल। शुरुआत करते हैं आज हमारा मस्त सा एक ब्लॉग। Go beast mode. ब्लॉग का तो सीन ये है कि बस कैमरा उठाया और निकल गए। और देख लो यार, स्पीड चेक करो, मतलब नॉर्मल अगर चलते ना तब भी 90 इजीली टच करती है बुलेट। कौन बोलता है यार बुलेट खींची नहीं जाती? बुलेट की काफ़ी पावर है यार, खींचने पे पता चलती है। क्लासिक 350 इंजन है यार, वो भी ओल्ड। न्यू तो इंजन चेंज हो गया, उसका पिकअप बड़ा है लेकिन 120 के आगे नहीं हो जाती। और इसकी बात करें तो ये आई थिंक लास्ट की टॉप एंड जो है बुलेट की 130 है, उसके ऊपर तो इसने जाना नहीं है। यार क्या रोड है, यहाँ से क्या कोई निकले, स्लो करनी पड़ती है। भाई देख रहे थे गाड़ी वाले को, ये टोटल रॉन्ग साइड, मतलब यार बारिश कल हुई थी लेकिन इधर अभी तक पानी है। रोड देखा कितनी मस्त है, अगले दिन भी पानी रहता है। बारिश हो तो पानी और फिसलन, और अगर बारिश ना हो तो धूल बहुत ज़्यादा। इस रोड पे इंसान की हालत ख़राब हो जाती है यार, तो क्या ही करेगा इस रोड पे। इस जगह पे कोई क्या खींचेगा यार। ये जो पूरा एक पैच आता है इसको मतलब ऑफ रोड ही बोलेंगे, क्योंकि रोड तो कहीं दिखती नहीं है। तो भाई लोग सीन ऐसा है कि इस टाइम हम क्रेशर को कर चुके पार, और हमने जाना है रजौरी। रजौरी क्योंकि थोड़ा काम था, वो तो आगे पता चल ही जाएगा क्या हमें काम है। और उसके बाद फ़िलहाल तो ऐती में एक छोटा काम है, पहले सबसे पहले तो वो करना है, उसके बाद आगे देखते हैं। जब मार्केट वाली साइड जाते हैं तो मार्केट जाना है नहीं, क्योंकि हमारे साथ एक भाई है तो उनको पूछना कि जाना है कि नहीं। अगर गए तो शूट करेंगे आज मार्केट की दोबारा वीडियो, नहीं तो जो काम है चलो वही देखते हैं फ़िलहाल। बाकी पहले तो हम ये अपना ये वाला काम निपटा लेते हैं। भाई दबे आज इस बाइक को भी लेके जाना है गैरेज वाली साइड, क्योंकि इसका थोड़ा काम है। एक दो चीज़ की टूट रखी थी, लास्ट टाइम क्रैश हुई थी तो क्रैश में इसकी एक दो चीज़ टूटी हुई है। भाई देख रहे हो टेम्पो वाला कहाँ से आ रहा है, मतलब साइड नहीं देखनी अपनी। काम क्या करवाना था ये आगे आपको दिख रहा होगा, ये वाली जगह इसकी मतलब बिल्कुल लास्ट टाइम जो क्रैश हुआ था उसके बाद बिल्कुल बेंड हो चुकी है। हेडलाइट बच गई, हेडलाइट जाती तो भाई फिर तो काम खुल गया था। तो 5-6 हज़ार की तो सिर्फ प्रोजेक्टर इसकी हेडलैम्प भी आती, तो वो काफ़ी महंगा पड़ जाता। निकलते हैं भाई अभी यहाँ से, यहाँ पे रुके हुए थे क्योंकि ये जो सामने लगी हुई है ये बाइक, और इसका हाल देख रहे हो पूरी खुल चुकी है। इसको करवाना है रिस्टोर, और रिस्टोर करवाएंगे थोड़ा अपने ढंग से। इस पर प्रॉपर वीडियो बनेगी जब ये तैयार होगी। फिलहाल तो उसका भाई सब कुछ खुला हुआ है। पेट्रोल पंप से पेट्रोल डलवाना है क्योंकि पेट्रोल बहुत ही ज़्यादा कम है। पेट्रोल पंप तो पास ही था, पहुँच गए, यहाँ पे डलवा देते हैं। एक को पास करोगे तो दूसरी गाड़ी यार किधर से पास करोगे। यार नापने का अपना ही फील होता है, लेकिन नहीं ज़्यादा तो नहीं खींची हुई। 60 पे चल रही है, कि ज़्यादा खींचो तो बात अलग है। 60 पे नॉर्मल है। और हमने जाना है अभी मुरादपुर वाली साइड, क्योंकि जो बुल का गैरेज है जहाँ से हम काम कराते होते हैं मैक्सिमम, वो है मुरादपुर। और मैं तो यही बोलूँगा फ़िलहाल कोई भी ट्रैफिक ना मिले, रोड खाली रहे तो सही है, जल्दी पहुँचेंगे। बाकी कौन खड़ा रहेगा? देखो जिसको देखो जल्दी है यार, थम जाओ भाई लोग, सबको जल्दी है। देख रहे हो बंदे को, इसको बोलते हैं छपरी। फुल रॉन्ग साइड से आ रहा है बंदा। वही बात है, सबको जगह चाहिए, जगह मिले पास।
करते हुए इंडिकेटर देना ज़रूरी है, क्योंकि इंडिकेटर दोगे भाई पीछे वाले को कम से कम पता तो चल जाएगा। आप चलो जैसे मर्जी, लेकिन कम से कम अपनी साइड रह के चलो, क्योंकि अगर आप अपनी साइड हो यार एक्सीडेंट के चांस काफ़ी कम हो जाएंगे। लेकिन जब क्योंकि कोई भी सीधी सी बात, अगर आप रॉन्ग साइड नापते हुए जा रहे हो और सामने से बंदा भी आ रहा है खींच के, तो गलती किसकी है? फिर गलती तो आपकी है। इसके लिए अपनी साइड चलो। पावर देख रहे हो भाई कैसे खींचने हो रही है, 80। वाह देख रहे हो, कुछ भी मतलब यार इस ट्रक में क्या कोई खींचे, क्योंकि भाई यहाँ पे हमें नहीं सबको चल रही है यार, सब ने खींचनी है। टू व्हीलर के देख लो कहीं से भी कोई भी घुसेगी गाड़ी, हमको ज़्यादा ही बकचोदी होगी, निकलना ही पड़ेगा यहाँ से। ऐसे निकलोगे तो कभी मतलब अगर हंसते रहोगे तो भाई निकलने का चांस ही नहीं है। बात वही है, गैप निकालो। लेकिन जो मेरी मेन मोटिव है, मैं खींच क्यों नहीं रहा भाई आज, मैं ज़्यादा बाइक इस वजह से नहीं खींच रहा क्योंकि मेरा पीछे वाला टायर पूरा गंज है और हल्की सी ब्रेक टच हो तो भाई पूरा स्किड करता है यार। और एक तो इस क्लासिक का वेट अपना ही बहुत होता है यार, कि कोई क्या ही कंट्रोल करेगा। आगे कौन सी गाड़ी जा रही है? फॉर्च्यूनर JK02A, क्यों 002? नंबर पे काफ़ी पैसे के होंगे, क्योंकि ऐसे नंबर फ्री में तो नहीं मिलते, इसके लिए एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं, वो देने ही पड़ते हैं। मैंने गाड़ी पे लिख भी रखा है खतरनाक। भाई यार देखना उसको, क्या प्रॉब्लम कोई बड़ी नहीं है, प्रॉब्लम छोटी है, अपना इंडिकेटर नहीं है टूटा हुआ, ये एक डालना है और उसके बाद इसकी थोड़ी चैन टाइट करनी है, काफ़ी ढीली है। अंदर लेके तो यहाँ पे भी हो गया अपना काम ख़त्म। मतलब आज तो पूरे दिन में यही सीने के भाई सिर्फ काम है और कुछ नहीं यार।